नमस्ते। ये हमारा नया मॉडल टू व्हीलर रैम्प है। 2-in-1 मॉडल इलेक्ट्रिकल टू व्हीलर रैम्प। हमारा कंपनी का नाम है ज्योति इंजीनियरिंग इक्विपमेंट्स कंपनी, कोयम्बतूर। इसमें पावर पैक अंदर में रख दिया। ये वाला बटन इलेक्ट्रिकल बटन है, इसमें प्रेस करो, लिफ्ट ऊपर आ जाएगा। अगर करंट नहीं है तो आप यहाँ एक पेडल है, ये दबाना, पैर से दबाना, लिफ्ट ऊपर आ जाएगा। ये रिलीज पेडल, ये दबाओ, लिफ्ट नीचे आ जाएगा। फुल व्यू कमी है, फुल व्यू हमारा कंपनी कोयम्बतूर तमिलनाडु में है। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है 9842949875। अगला नंबर 9677889782।